सबसे पहले जब मैं केबल लगाता हूँ ना, ये आवाज आवाज आ रही है। तो जंप मतलब स्लो भी होगा या ऐसा जंप होता है तो कट होता है ना। अभी देखो, अभी मैं आया तो चल रहा था, अभी आया तो थोड़ा बंद हो गया। साउंड जो है ना आपका और ये खड्डे में जा रहा है, वो सब क्लिपिंग बराबर करने से मेरा कॉपर का क्लिप है, लूज कनेक्शन कभी नहीं होगा। वो करने से पहले तो आपका वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उनका भी वही वायरिंग का तकलीफ है, इनका भी वही वायरिंग के सिर्फ अपने वो स्पीकर की कैपेसिटी बढ़ाना है, क्वालिटी क्रैकिंग साउंड आ रहा है तो पूरा निकाल पूरा तो है ना, पूरा लोकल वायरिंग पूरा लोकल ही है। इसको पाउडर हो रहा है वायर, देखना ये नेचुरल देखने की चीज है। ये अभी पाउडर, थोड़ा एक बारिश जाने के बाद ये हाथ से तुम तोड़ दोगे, थोड़ी आएगा। सर का प्रॉब्लम तो आपने देखे होंगे कि क्या प्रॉब्लम था। सर से सुनते हैं, सर आपका प्रॉब्लम जो लेकर आए थे और काफी दिन से आप परेशान भी थे इस चीज को लेके, 3 से 4 बार शायद आपने गए थे, तो क्या एक्सप्लेन करते हो आपकी ये प्रॉब्लम आपका कैसे सॉल्व हुआ? मैंने इन्फिनिटी के स्पीकर्स डाले थे विद कंपोनेंट और ट्विटर भी, लेकिन इसमें हमिंग साउंड बहुत ज्यादा आ रहा था। वो मैंने 4 जगह दिखाया, लेकिन किसी से वो सॉल्व नहीं हुआ, जिसने डाला उससे भी सॉल्व नहीं हुआ। लेकिन फाइनली यहाँ पे आके अभी मेरा हमिंग साउंड चले गया और साउंड क्वालिटी बहुत ज्यादा इंप्रूव हो गई। ईच एंड एवरी इंस्ट्रूमेंट अभी सुनने में मजा आता है। सो वेरी गुड वर्क। सिर्फ हमने डीएसपी एंड वायरिंग इंस्टॉल करने से क्लियर किया। हाँ, सिर्फ डीएसपी और वायरिंग डाला है। बराबर।